हेलो डियर फ्रेंड्स। मैं हूं आपका अपना दिलजीत और आज मैं आपके सामने लेके आया हूं ये सर्दियों के लिए तोहफा जो बनेगा बेसन से या बेसन से कह लीजिए। और ये है बेसन का सीरा। ये सर्दियों के दिनों में बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद भी है, स्पेशली जब आपको सर्दी ज़्यादा लग रही हो या कभी रनिंग नोज या कुछ ऐसी मुश्किल में हो आप, तो तब ये बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद है। इसके जो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं वो तो सबसे पहले, जैसे अगर बेसन का सीरा है तो बेसन ही इसका मेन इंग्रेडिएंट है। तो इसका क्वांटिटी ये रहेगी कि जितनी क्वांटिटी में हम बेसन लेंगे तकरीबन उतना ही शुगर लेंगे। बाकी ये आपके टेस्ट के हिसाब से भी आप इसे ज़्यादा या कम कर सकते हैं। और ये उसमें दूध है, क्योंकि अगर मुझे सर्दियों के लिए इसे बनाना है तो इसमें थोड़ा और वैल्यू ऐड कर रहा हूँ मैं। और साथ में ये मैंने बादाम जो हैं वो चॉप किए हैं, 15 से 20 बादाम हैं। जो बेसन है ये 3 बड़े चम्मच है और उतना ही चीनी भी। और इसको पहले जो बेसन है इसे मैं देसी घी में अच्छे से भून लूँगा ताकि इसका कच्चापन चला जाए। ये उतनी ही क्वांटिटी में मैंने बेसन जो है वो एक नॉन स्टिक पैन में लिया है। सो अब सबसे पहले मैं इसमें बेसन डाल के इसे अच्छे से भून लूँगा। जब इसका स्मेल आना शुरू हो जाएगा तो पता चल जाता है कि पकना शुरू हो गया है बेसन। लेकिन इसे भूनते हुए इतना गर्म नहीं करना कि ये ब्राउन हो जाए या काला हो जाए या जल जाए। सो धीमी आंच पे जो ये बेसन है इसे स्टर भी करते रहना है साथ साथ। और जो देसी घी है इसमें इसे भूनना भी है। ये जो देसी घी है इसे मैंने धीमी आंच पे गर्म कर लिया है, थोड़ा बेसन ऐड कर दिया है और बाकी का बेसन भी ये ऐड कर दिया है मैंने जितना उस बॉल में था। सो इसे अब हल्के हल्के फ्राई करते हुए या भूनते हुए इसे अच्छे से गर्म करना है, भूनना है जब तक इसका कच्चापन ना चला जाए। उसके बाद मैं इसमें चीनी ऐड करूँगा। ये देखिए जैसे जैसे गर्म हो रहा है, पक रहा है इसमें जो बेसन है, और इसे अभी मुझे और ब्राउन करना है। इसे अच्छे से स्टर करता रहें। और यकीन मानिए ये जो बेसन का सीरा है ये इतनी अच्छी चीज़ है, टेस्ट तो इसका लाजवाब है ही, इसके फ़ायदे भी बहुत हैं। स्पेशली जैसे मैंने कहा कि विंटर्स में आपको भी जब ज़्यादा सर्दी लगे या आपका कुछ अच्छा खाने का मन हो, मीठा खाने का मन हो, तो इसे ट्राई करें। ये एक बहुत ही फ़ायदेमंद आपके लिए सूप कह लीजिए, सीरा कह लीजिए। जो लोग सूप वगैरह यूज़ करते हैं या पीते हैं खुशी से, वो अगर मीठे के भी शौकीन हैं तो उनके लिए इससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता, स्पेशली इन दिस सीज़न। मैं तो ये बनाऊंगा ही, क्योंकि ये मुझे तब से याद है जब मेरे बीजी मेरे लिए ये बनाते थे। और जब भी कभी सर्दियों में मुझे ज़ुकाम की या कोई और प्रॉब्लम होती थी ऐसी, तो वो 1 मिनट नहीं लगाते थे और कहते थे कि रुको, मैं अभी तुम्हारे इस ज़ुकाम का, जो सर्दी तुम्हें जो लगी है, इसका इंतज़ाम करती हूँ। इसे आहिस्ता आहिस्ता अब आप भूनते रहें इसके हल्का ब्राउन होने तक, या जैसा आपका टेस्ट बन जाए या जैसे आपको इसकी जानकारी है आप इसे वैसे बना सकते हैं। लेकिन अगर इससे बेहतर है कुछ है तो जैसे मैं हर बार कहता हूँ कि मुझसे शेयर कीजिए, क्योंकि इंसान की सीखने की कभी कोई उम्र नहीं होती। वो जब चाहे किसी से भी कुछ न कुछ सीख सकता है। मैं भी यही आस लेके यहाँ पे आता हूँ कि अगर मैं ये कोशिश कर रहा हूँ आपसे शेयर करने की, तो आप भी अपने जो एक्सपीरियंसेस हैं वो मुझसे शेयर करेंगे। ये देखिए जब अब रंग इसका जो है, रंग जो है वो बदल गया है, तो मैंने इसमें ये चीनी ऐड कर दी है। आंच अभी भी धीमी पे ही है। अब इस चीनी को मैं इसमें मिक्स करूंगा और जब तक ये सारी मेल्ट हो के इसके साथ मिक्स नहीं हो जाती तब तक इसे स्टर करता रहूंगा मैं। ये अब देखिए कितनी अच्छी पेस्ट की तरह ये तैयार हो गया है एक। और सारी जो चीनी है वो भी इसमें मेल्ट हो गई है, जो मैंने शुगर इसमें डाला था वो भी मेल्ट हो गया है। अब मैं इसमें डाल रहा हूँ जो एलमंड्स मैंने चॉप किए थे, ताकि ये भी, ये जो पेस्ट है या ये जो मैंने भूना है ये बेसन, इसका टेम्परेचर नॉर्मल से बहुत ज़्यादा है। तो इसमें ये जो मैं एलमंड डाले हैं ये भी थोड़ा सा पक जाएंगे इसमें। और इसे 1 आध मिनट और पकाने के बाद मैं इसमें दूध ऐड करूँगा। वो आप उतनी क्वांटिटी में ऐड कर सकते हैं जैसी कंसिस्टेंसी आपको इस सीरे की चाहिए।
अब जैसे पहले भी थोड़ा सा दूध मैंने डाला है, अब थोड़ा और दूध डाल रहा हूँ इसमें। ये दूध भी मैंने ऐड कर दिया है। ये बहुत ज़्यादा गर्म रहता है जब इसको, जो बेसन है उसे मैंने भुना था, और तब आपने अगर दूध ऐड उसमें किया है तो बी केयरफुल एट द टाइम, क्योंकि ये बॉयल होके इसके भी छींटे बाहर आ सकते हैं। सो ये अब मैंने इसमें दूध भी ऐड कर दिया है और इसे अब अच्छे से स्टर करूँगा ताकि जो बेसन है उसके लम्प्स ना रहें इसमें। सो लेट मी डू दैट नाउ। ये पकना शुरू हो गया है। बेसन तो पहले ही पक चुका था, दूध मैंने ऐड कर दिया था इसमें, और अब इसे स्टर करते हुए इतने अच्छे से स्टर करना है ताकि जितना भी इसमें बेसन है वो अच्छे से मिक्स हो जाए इस दूध में। और ज़रूरत पड़ेगी तो और दूध डालूंगा, ताकि ये, अगर मान लीजिए आप इसे अच्छे से, ये बन जाएगा एक तरह से जैसे हम हलवा खाते हैं, लेकिन इसे आपने अगर सीरा बनाना है तो ये डाइल्यूटेड फॉर्म में होना चाहिए। सो मैं और दूध डालूंगा जैसे जैसे ज़रूरत है, क्योंकि ये सीरा है बेसन का, तो इसलिए इसे डाइल्यूटेड ही होना चाहिए। ये मैंने थोड़ा और दूध ऐड किया था इसमें। लुक एट द कंसिस्टेंसी, अभी भी थोड़े गाढ़ेपन में है। मैं थोड़ा और दूध इसमें मिक्स कर रहा हूँ ताकि अगर मैं बॉल में डाल के इसे पीऊँ तो मुझे लगे कि जैसे मैं कोई सूप या सीरा, जैसे मैंने बोला है बेसन का, वो पी रहा हूँ, और उसी स्पून के साथ जिसके साथ आप सूप पीते हैं। सो ये मान के चलिए कि अगर आप इसे पियेंगे विंटर्स में भी तो मुझे यकीन है कि एक बार तो पसीना आ जाएगा। इसमें देसी घी जो है वो है, और बेसन है वो भी अपने आप में उसकी तासीर गर्म है, और फिर दूध है वो भी हेल्दी है, और जो बादाम हैं वो भी। तो ये सभी चीज़ें ऐसी हैं जो विंटर्स में आपको, आप खाएंगे भी तो कोई दिक्कत या परेशानी होने वाली नहीं है। आपका जो बॉडी है वो इसे अच्छे से डाइजेस्ट करेगा, और जो इसका फ़ायदा होगा वो तो होगा ही, ज़ुकाम या सर्दी आपके नज़दीक फटकेगी भी नहीं। तो ये अब ऑलमोस्ट तैयार है। मुझे अब सर्व करना है इसे खुद के लिए भी, और मेरे जो खासम खास हैं, मेरे पिया जी, माय वाइफ, शी नीड्स इट, उनके लिए मैंने बनाया है ये। और आपको जब कभी ज़रूरत पड़ेगी तो आप भी ज़रूर बनाइएगा। सो लेट मी सर्व इट नाउ। ये देखिए, ये सीरा मैंने सर्व करने के लिए जो बॉल्स हैं, सूप बॉल्स, उन्हीं में डाल लिया है, और ये मैं अब अपने पिया जी को पिलाऊंगा सूप, और ये खुद भी पीऊँगा। आप भी जब महसूस करें कि आपने कुछ अच्छा जायका, मीठेपन में कुछ खाना है या पीना है, तो ये बेसन का सीरा ट्राई करें। आप इसे बहुत पसंद करेंगे। आई एम वेरी मच श्योर अबाउट दिस। थैंक यू वेरी वेरी मच फॉर बीइंग विद मी। थैंक यू।